दोस्तों आज हमारे पास है हीरो होंडा वाले की स्प्लेंडर बाइक। इसमें क्या थी दोस्तों, कुछ आवाज आ रही थी, मैंने सोचा क्यों ना आपसे शेयर कर दूं। हो सकता कुछ इस तरह के साउंड, इंजन साउंड आपकी बाइक में भी हो। तो सबसे पहले अपनी बाइक को हम स्टार्ट कर लेते हैं, उसके बाद में इसके साउंड सुनाते हैं। तो दोस्तों आप ये साउंड सुन पा रहे होंगे, थोड़ी देख लो। तो दोस्तों आप सुन पा रहे होंगे इस इंजन के अंदर जो हमारी बाइक है स्प्लेंडर प्लस है, टिक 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 इस तरह की आवाज आ रही है। भाई ने एक मैकेनिक को भी दिखाया, उन्होंने बोला भाई इसकी टाइमिंग चेन खराब हो गई है, इसमें लंबा खर्चा आएगा, समथिंग 400-450 रुपये का दोस्तों इसका खर्चा बता दिया है। तो हमें इस जो साउंड आती है, आवाज आती है, इसको कैच करना होता है और वही पार्ट हमें खोलना होता है। तो दोस्तों इस बाइक में हमें केबिन नॉइज की आवाज लग रही है, जो यहाँ पे केबिन होते हैं तो ढीले पड़ गए शायद, इसके उसकी आवाज लग रही है। तो इसको मैं चेक कर लेता हूँ। तो चेक करने के लिए सबसे पहले हम अपनी बाइक को बंद कर लेंगे और जो ये टेबिट अपने ढक्कन है इनको खोलेंगे। दोस्तों अपना टेबिट ढक्कन खोलने के लिए कुछ इस तरह का ये टूल होता है। आप 17 के पानी से भी खोल सकते हैं इसको। 17 के पानी से खोलने से क्या होता है दोस्तों, जो इसके पेलू होते हैं यहाँ पे ढक्कन के, पानी रपट जाता है तो पेलू खराब हो जाते हैं। तो इस तरह का ये टूल होता है, इसको हम खोल लेते हैं। तो अपने इस पुलर की मदद से, हम चाबी की मदद से अपने ढक्कन को खोल लेते हैं। पहले टेबिट ढक्कन खोलना पड़ेगा दोस्तों। अगला ये जो ऊपर का होता है इनलेट वाल्व, जो कार्बोरेटर साइड का होता है। उसके बाद में अपना एक नीचे होता है इधर साइड में जो एडजस्ट यानी कि साइलेंसर साइड का टेबिट होता है, उसका ये कवर होता है, उसको खोल लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपनी बाइक को टॉप पे कर लेते हैं हम। दोस्तों हम बाइक को अपनी किक से भी टॉप पे कर सकते हैं, यानी कि जो पिस्टन और हेड का टाइमिंग होती है उसको टॉप मिलाना जरूरी होता है टेबिट सेट करने से पहले। तो दोस्तों हम किक से भी टॉप अपनी बाइक का मिला सकते हैं। फिलहाल क्या अपनी बाइक का हम आपको डिटेल में बताएंगे दोस्तों। तो क्या अपना 8 के बॉक्स मैग्नेट कवर है, इसको हम 8 के बॉक्स पाने से खोलेंगे और आपको जो इसकी टाइमिंग की सेटिंग है प्रॉपर बारे में उसके बताएंगे। तो सबसे पहले अपना जो मैग्नेट कवर है, इसके दोस्तों 3 बोल्ट लगे होते हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो इन 3 बोल्टों को हम अपनी 8 की टी की मदद से बाहर निकालेंगे और अपना जो कवर है वो बाहर आ जाएगा। तो इसको जल्दी से हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों हमारे 3 बोल्ट मैग्नेट कवर के फाइनली खुल चुके हैं। उसके बाद में हम अपना मैग्नेट कवर निकालेंगे और उसकी टॉप के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों जो हमारा मैग्नेट कवर था वो बाहर निकल गया, सामने हमारा मैग्नेट आ गया है। तो मैग्नेट की जो टॉप होता है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। मैग्नेट को हमें कुछ इस तरह से घुमाना होता है। घुमाने से दोस्तों मैग्नेट पर जो होता है एक टी बना होता है कुछ इस टाइप का, ये आप देख पा रहे मैग्नेट पर टी है कुछ इस टाइप का। और एक चैम्बर में खांचा होता है, मैं दिखा दूँ, ये आप देख पा रहे ये यहाँ पे मैग्नेट में के सामने ही ठीक चैम्बर में खांचा होता है। और जो हमारा टी है हमें बिल्कुल टी के सामने खांचा रखना है। तो जो हमारा मैग्नेट है वो प्रॉपर सेट हो गया है। तो हमारा मैग्नेट टॉप हो गया। उसके बाद में हम अपनी बाइक में टेबिट चेक करेंगे दोस्तों। आप ये देख पा रहे होंगे दोस्तों जो इसका टेबिट है कितना हिल रहा है। दोस्तों इस बाइक में जो है टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम नहीं थी, जो ये टेबिट थे तो आवाज़ सुन पा रहे होंगे दोस्तों, टिक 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 टिक, यानी कि टेबिट जो थे इसके इतने ढीले हो गए, हम अपने हाथ से हिला रहे हैं इस तरह से। तो ये साउंड कर रहे हैं टिक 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 इस तरह की साउंड कर रहे हैं। और बाइक चल रही है तो जब जो इसमें आवाज़ आ रही थी दोस्तों टेबिट की आ रही थी, ना कि इसकी टाइमिंग चेन। तो हम इसको अपने पुलर की मदद से जो अपने टेबिट है वो सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों टेबिट सेट करने के लिए ये किस तरह का टेबिट चाबी होती है, टेबिट पुलर भी कहा जाता है, टेबिट चाबी टेबिट पुलर भी कह सकते हैं। और अपना 8-9 का इस तरह का पाना लेना है। तो हमारा जो 9 वाला साइड है और जो अपना टेबिट पुलर है इसके अंदर इस तरह से लगा के अपने टेबिट को सेट कर लेना है। दोस्तों अगर आप मैकेनिक है तो आप तो जानते ही होंगे किस तरह से सेट करना है रहता है इसको, नहीं तो आप अपने मैकेनिक से इसको सेट करा लेना है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल अकबर बाइक डॉक्टर पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना है ताकि हम नई वीडियो जब भी डालें दोस्तों सबसे पहले आपके पास आ जाए और आप उस वीडियो को देख करके बाइक से जुड़ी परेशानी से छुटकारा पाएं। तो दोस्तों हमने जो ऊपर वाला टेबिट था तो सेट हो गया है। इसी तरह से हम अपना नीचे वाला सेट करेंगे और आपको दिखलाएंगे। तो दोस्तों इसी तरह से हम अपना नीचे वाला जो टेबिट था उसको हम टाइट कर देते हैं, यानी कि सेट कर लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों हम अपनी बाइक को स्टार्ट करेंगे और ये आपको इसके साउंड सुनाएंगे। तो दोस्तों जो हमारे टेबिट है वो ऊपर ही सेट हो गए हैं। अगर दोस्तों इसको जो अपने टेबिट होते हैं कूलर भी आता है इसका, यानी कि एक पट्टी आती है इसके अंदर लगाने से टेबिट सेट करने पड़ते हैं हमें। अगर आप उसके द्वारा कूलर के द्वारा सेट करना चाह रहे हैं तो इसको मैं साइज बता देता हूँ किस साइज में सेट होते हैं। तो ये 0.05 mm या 0.06 mm वो आपको सेट करने होंगे, तभी अपनी बाइक के जो साउंड होंगे मस्त हो जाएंगे। तो दोस्तों जो हमारी बाइक में टेबिट थे वो ठीक ही टाइट हो गए, तो इसके कवर लगा लेते हैं। उसके बाद में बाइक को स्टार्ट करते हैं और इसके साउंड सुनाते हैं। तो दोस्तों हम इसके टेबिट कवर लगा लेते हैं। टेबिट कवर लगाने से पहले एक बॉन्ड होता है दोस्तों, उस बॉन्ड को हम अपने जो टेबिट होता है इसकी कन्नी पे लगा लें। इससे क्या होगा दोस्तों, जो अपना टेबिट होगा टेबिट के यहाँ से कभी मोबिल नहीं आएगा और आपकी बाइक में छेड़छाड़ी जो मोबिल लीकेज करने की प्रॉब्लम होगी टेबिट कवर के यहाँ से वो प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों जो बाइक ऑयल निकालने लगती है इंजन से बाहर तो उस जगह पे धूल मिट्टी जम जाती है और वो ब्लैक काली काली यानी कि बुरी लगने लगती है, गंदगी जमने लगती है बाइक में। तो ये प्रॉब्लम भी थी दोस्तों, यहाँ पे मोबिल आ रहा था और ये हमने इसके जो थे टेबिट कवर दोनों लगा दिए और अपनी बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद में हम आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं। तो बाइक को कर लेते पहले स्टार्ट। तो दोस्तों आप ये सुन पा रहे होंगे जो हमारी बाइक थी वो फाइनली स्टार्ट हो गई और इसकी आवाज़ सुन पा रहे होंगे दोस्तों, जो इसकी आवाज़ थी बिल्कुल मस्त हो गई है। थोड़ी सी रेस ले भाई। जो आवाज़ थी दोस्तों इसकी सिर्फ टाइमिंग चैन की नहीं थी, जो आवाज़ थी इसकी टेबिट की थी, टिक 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 इस तरह से जो आवाज़ आ रही थी इसकी टेबिट की आवाज़ थी। तो जो अपनी बाइक की है हल्की सी मैग्नेट के साउंड आ रहे होंगे आपके, देख लो भाई, हल्के से इसके मैग्नेट के साउंड है। तो क्या करेंगे हम अपने कवर को भी जल्दी से लगा लेते हैं, इसको कंप्लीट करके इसकी जो आवाज़ होगी हम वो सुनाएंगे इसको। तो आपको वो सुनाएंगे जो इसकी आवाज़ होगी। तो इसके 3 बोल्ट होते हैं, अपनी 8 की टी से इनको जल्दी से हम टाइट कर लेंगे और उसके बाद में बाइक को स्टार्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे। दोस्तों अगर आपके द्वारा हमारे द्वारा आपको काम कराना है तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दोस्तों डिस्क्रिप्शन में नीचे है, वहाँ पे जाकर के आप हमसे बाइक से जुड़ी परेशानी से कोई भी सवाल कर सकते हैं, उसकी हम परेशानी का सोल्व करेंगे और आपको जो परेशानी होगी उसके बारे में बताएंगे। तो हमारा जो मैग्नेट कवर था वो भी टाइट हो गया है और अपनी बाइक को स्टार्ट कर लेंगे हम। स्टार्ट करो भाई। तो बाइक में किक मार लेते पहले। तो देख पा रहे होंगे दोस्तों, सुन पा रहे होंगे दोस्तों,
जो इसकी आवाज़ थी दोस्तों बिल्कुल एकदम मस्त हो गई, मक्खन हो गई है, ना ही किसी खर्चे के, ओनली टेबिट सेट करने से। अगर दोस्तों आपकी बाइक में कुछ इस तरह से साउंड है तो आप उसके एक बार टाइमिंग चेन डलाने से पहले एक बार उसके टेबिट जरूर चेक करा लें, हो सकता है बाइक की टेबिट डिले हो। तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें एक छोटा सा प्यारा सा कर देना कमेंट, और जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक।